हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज किस नई वीडियो में। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास एक होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है, जो कि अब किस कंडीशन में हम आपको दिखाएंगे। फ्रेंड्स, इस पर कोई कंपनी का हमको फ़िलहाल लोगो दिख नहीं रहा है, लेकिन ये कुछ इस तरह से देखने को आपको मिलेगा। फ्रेंड्स, ये रहा इसका डिस्प्ले पैनल, ये वॉल्यूम, ट्रेबल एंड बेस, और ये रहा इसका बेस स्पीकर, ये रहा इसका बेस स्पीकर। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जिस कंडीशन में मेरे पास आया है हम आपको दिखाने का कोशिश करें। देखिए ये कुछ इस तरह से बैक साइड पीछे साइड से दिखता है, और ये रहा इसका बैक साइड। तो फ्रेंड्स, इसमें मेन लीड तक नहीं है। इसका ये जो आरसी सॉकेट है, 6 आरसी सॉकेट है, इसमें इनपुट वाला भी एक ठो प्रोब इसका देखिए फंसा हुआ है, और ये रहा इसका ऑन ऑफ स्विच। मेन चीज़ इसका मेन कोड नहीं है। तो फ्रेंड्स, हम इसको खोलकर और मेन कोड लगाकर और उसके बाद इसका समस्या हम देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। पहले हम अपना कैमरा को सेट कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट इसको हम खोल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको खोल रखा है। अब हम क्या करेंगे, खोलकर और इसमें हमने अपना सीरीज वायर को जोड़ रखा है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें क्या करेंगे, अब हम एक बार इसमें सप्लाई देकर देखेंगे कि इसमें समस्या आखिर है क्या। पहले हम सप्लाई देते हैं, आप मेरे मीटर पर गौर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसमें सप्लाई अपना देखिए इसमें समस्या किस तरह से आ रहा है। आप इसमें एक बार समस्या देखिए, इसमें समस्या किस तरह से आ रहा है। देखिए इसमें आपको समस्या देखने को मिल रहा होगा, किस तरह से इसमें आवाज़ आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको समस्या देखने को मिल रहा होगा। इसमें अजीब तरह का समस्या है। इसमें देखिए अभी देखिए इसमें से फ्रेंड्स धुआं भी निकल रहा है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें चेक करेंगे कि आखिर धुआं कहाँ से। देखिए फ्रेंड्स, तो इसमें हमको एक आईसी जला हुआ नज़र आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, हमको ये वाला आईसी जला हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि इसी में से धुआं निकल रहा है। ये आईसी प्लस में ये रहा मेरा कैपेसिटर, जो कि फिजिकल डैमेज लग रहा है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये बोर्ड को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो आईसी अभी हमको ख़राब नज़र आ रहा है, हम उसको निकालते हैं, निकाल कर और फिर देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस बोर्ड को ही ओपन कर लेते हैं, क्योंकि बोर्ड को ओपन कर लेंगे तो काम करने में हमको सहूलियत होगी। तो सबसे पहले हम बोर्ड ओपन करेंगे। उसके बाद हम जो अभी हमको फिजिकल डैमेज लग रहा है उसको हम चेंज करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया हमारा बोर्ड ओपन। ये किसी चीज़ से चिपका हुआ था, ग्लू के सहायता से चिपका हुआ था। तो देखिए फ्रेंड्स, कौन सा आईसी हमको जला हुआ, देखिए हम आपको दिखाने का थोड़ा सा कोशिश कर रहे हैं। देखिए ये वाला आईसी मेरा बिल्कुल फटा हुआ है, थोड़ा सा हम आपको दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम आपको निकाल कर और फिर दिखाने का कोशिश कर रहे हैं कि ये मेरा फटा हुआ है या नहीं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस कैपेसिटर को बाहर निकालते हैं और इस आईसी को बाहर निकालते हैं। तो ये वाला कैपेसिटर तो हमको उसी टाइम ये जिस कंडीशन में था, हमको लग रहा है कि ये काफ़ी बर्बाद हो चुका है। ये देखिए, ये कैपेसिटर मेरा कितना वोल्ट का है, ये 100 यूएफ 25 वोल्ट का कैपेसिटर है। और ये रहा मेरा जो कि आईसी है, ये 2030 आईसी है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, पहले 2030 आईसी को भी बाहर निकालते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस आईसी को बाहर निकालते हैं और लगाते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाला आईसी मेरा बिल्कुल फट गया था, जो कि हम आपको नंबर दिखाने का कोशिश कर रहे हैं, ये 2030 है। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसी नंबर का हमें कैसी, हम इसमें चाहे तो 2050 भी यूज कर सकते हैं, उसका वाटेज बढ़ जाएगा। देखिए ये रहा मेरा 2030 और ये रहा जला हुआ 2030। शायद आपको नंबर ना दिख रहा हो, लेकिन ये 2030 ही है। तो हम क्या करते हैं, हम इसमें आईसी को इंस्टॉल कर लेते हैं। आईसी को इंस्टॉल करने के बाद हम इसमें सप्लाई देकर देखेंगे। ये आईसी और इस कैपेसिटर को चेंज करने के बाद हम क्या करेंगे, एक बार सप्लाई देकर देखेंगे क्या मेरा होम थिएटर सही हुआ या फिर अभी भी इसमें कोई समस्या बना है या फिर। तो चलिए हम इस आईसी के जो हीट सिंक में आईसी को कसा जाता है, हम इसको कस देते हैं। इसमें आप समस्या देखें कि लाइन देते ही ये धुआं देने लगा है। आखिर ऐसा समस्या क्यों आता है? तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो ये मेरा हीट सिंक टाइट नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या करेंगे, कभी भी आप आईसी को कसें तो ये पूरा हीट सिंक से अटैचमेंट होना चाहिए। देखिए वो नट मेरा फ्री हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एक नट बोल्ट की सहायता से हम इस आईसी को बढ़िया तरीके से कसते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम कुछ इस तरह के ले लेंगे नट बोल्ट जो कि बोर्ड में यूज होता है। अब हम इसको इसमें डालकर पहले हम इसको देखते हैं ये जा रहा है या नहीं। फ्रेंड्स आप आईसी को कभी भी कसे तो हीट सिंक के साथ काफ़ी टाइट तरीक़ा से अटैचमेंट होना चाहिए। तो फ्रेंड्स उससे क्या होगा, आईसी जब गर्म होगा तो वो एल्युमिनियम उसका हीट सिंक एब्जॉर्ब कर लेगा और उससे क्या होगा, आईसी जलने का संभावना बहुत ही कम रहता है। तो ये तो कसा गया। अब हम इसमें क्या करेंगे, इस नट को भी कस लेते हैं। फ्रेंड्स देखने से तो ये होम थिएटर का बोर्ड ठीक ही लग रहा है, इसका परफॉर्मेंस भी वैसे देखा जाए तो बढ़िया ही होता है। तो अब हम देखिए क्या करेंगे, ये रहा फ्रेंड्स एक ट्रैक भी मेरे से टूट गया है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सोल्डिंग करते हैं और उस कैपेसिटर को लगाते हैं और उसके बाद देखते हैं। ये जो ट्रैक टूटा है इसको भी हम ये हो गया मेरा आईसी पूरा बढ़िया तरीक़ा से कंप्लीट। देखिए फ्रेंड्स इसको हम कितना बेहतर तरीक़ा से लगाएं। ये इसका ट्रैक टूट गया था तो हम इसमें एक वायर को छीलकर और इसमें जोड़ दिए। अब हम क्या करते हैं, इस कैपेसिटर को ढूंढ लेते हैं और ढूंढकर फिर लगाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये कैपेसिटर सिर्फ साउंड का फिल्ट्रेशन के लिए लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसको तो हम बाद में लगाएंगे। सबसे पहले हम इसमें सप्लाई देकर और इसको चेक कर लेते हैं क्या ये साउंड दे रहा है या नहीं। उसके बाद अगर ये कंप्लीट हो जाएगा तो हम इसमें उस कैपेसिटर को डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो 6RC जो इसका सॉकेट था उसका वायर भी टूटा हुआ है। तो फ्रेंड्स मान लीजिए आपके पास, हम थोड़ा सा फ़ोन को डाउन कर लेते हैं। मान लीजिए अगर आपके पास इस तरह से होम थिएटर है, उसका मतलब आउटपुट का वायरिंग टूटा हुआ है, तो आप उसको कैसे पहचानेंगे। तो फ्रेंड्स हम आपको एक तरीका बता लेते हैं। सबसे पहले एक वायर को आप इस कैपेसिटर के ग्राउंड पर, यानी कि इसमें 2 कैपेसिटर लगा हुआ था, एक कैपेसिटर का प्लस होगा एक कैपेसिटर का माइनस होगा और एक दोनों कैपेसिटर का प्लस और माइनस आपस में जुड़ा होगा, वहीं पर आप माइनस का सप्लाई दे दें। यानी कि देखिए ये रहा, या फिर आप कैपेसिटर का जो माइनस वाला पट्टी हो वहाँ पर इस स्पीकर का एक वायर को जोड़ देते हो। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से देखिए ये रहा, आप किसी भी बोर्ड को आप किसी तरह से ट्रैकिंग कर लेंगे। देखिए ये रहा माइनस पॉइंट, देखिए इधर से ये माइनस पॉइंट मेरा यहाँ पर आया है और यहाँ से देखिए यहाँ पर आकर जुड़ गया है, ये हो गया मेरा ग्राउंड। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे सबसे पहले मेरे पास एक स्पीकर अलग से पड़ा हुआ है, लेकिन ये स्पीकर बड़ा है तो चेक कर लेंगे हम इसमें सिर्फ। उसके बाद ये जिसका होम थिएटर हो वो अपना ले जाए, हमको चेक करना है सिर्फ। तो देखिए फ्रेंड्स हम इसमें क्या करते हैं, हम इसमें एक ग्राउंड को ये वाला वायर को हम छुड़ा लेते हैं।
ये दोनों आपस में जुड़ गए। तो हम फ्रेंड्स क्या करते हैं, सबसे पहले हम यहीं पर मेन कैपेसिटर पर ही ग्राउंड दे लेते हैं। आप अगर इसको यहाँ से देखिए, हम आपको थोड़ा सा दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। कंटिन्यूटी देखिए, ये रहा मेरा कंटिन्यूटी। यहाँ से हम इस कैपेसिटर के माइनस पॉइंट से अगर यहाँ पर चेक करेंगे तो बीप साउंड आना चाहिए। देखिए मेरा बीप साउंड आ रहा है, यानी कि ये पॉइंट वहीं गया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, एक पॉइंट को तो हम जोड़ लिए। अब हम क्या करते हैं, अब हम होम थिएटर को चालू करके देखते हैं। होम थिएटर को चालू करते हैं और उसके बाद क्या करेंगे, अब एक पॉइंट को तो हम समझ लिए, अब दूसरे पॉइंट को देखिए हम आप कैसे समझेंगे कि दूसरा पॉइंट कहाँ पर जुड़ेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आईसी के देखिए ये आईसी हुआ, देखिए ये आईसी के इस पॉइंट से हम आपको कल भी हम एक होम थिएटर पर वीडियो डाले हैं, उसका हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप देख लीजिएगा, उसको ही ट्रैकिंग किए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस पॉइंट से देखिए ये रहा, ये आईसी के 20-30 या 20-50 आईसी के ये पॉइंट आउटपुट होता है। देखिए यहाँ से हम ट्रैक करेंगे, ये पॉइंट देखिए यहाँ पर गया हुआ है और यहाँ से एक जम्फर आकर यहाँ पर तार जुड़ेगा, या फिर आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। देखिए फिर दूसरा आईसी का ये पॉइंट, सेम पॉइंट यहाँ से जाएगा, यहाँ पर जा रहा है और ये डायरेक्ट यहाँ पर आ रहा है। देखिए ये रहा मेरा आईसी का दूसरा चैनल का आउटपुट पॉइंट। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इसमें सिंपली सप्लाई को दे लेते हैं। देखिए हम इसमें सप्लाई दे लिए, देखिए इसमें से आपको आवाज़ सुनने को मिल रहा होगा। अब हम क्या करेंगे, ये मेरा पेयर हो गया। अब हम इसमें एक तो सॉन्ग प्ले करेंगे, देखिए आपको साउंड सुनाई दे रहा होगा बेस का। अब हम क्या करेंगे, ये मेरा वायर टूट गया, तो हम एक बार इसको बढ़िया से सीरीज वायर को जोड़ लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसको हम अभी बढ़िया तरीके से जोड़े नहीं है, ये चालू हो जाएगा तो हम इसमें क्या करेंगे, बढ़िया से पूरा तरीका से इसमें देखिए करके और देंगे। देखिए हम इसमें फिर से सप्लाई दे दिए, देखिए कनेक्ट हो गया। अब हम इसमें फिर से एक सॉन्ग प्ले करेंगे, देखिए सॉन्ग आपको सुनाई दे रहा होगा। अब हम इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर एक ठो वायर को ठेकाएंगे। देखिए मेरा एक तो चैनल तो बज रहा है, देखिए मेरा एक तो चैनल बज रहा है। अब हम दूसरा चैनल देखेंगे, देखिए दूसरा चैनल मेरा नहीं बज रहा है, तो यानी कि ये चैनल मेरा काम अभी नहीं कर रहा है और ये चैनल काम कर रहा है। देखिए ये चैनल अभी मेरा काम नहीं कर रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम देखिए ये चैनल मेरा बढ़िया काम कर रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इस चैनल को भी चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स, हम आपको एक बात और बता देते हैं, हम सॉन्ग प्ले नहीं करते हैं, सॉन्ग को हम बंद कर देते हैं। देखिए आप इसमें कुछ आपको सुनने को मिलेगा। हम इसमें यहाँ पर सप्लाई देंगे, देखिएगा स्पीकर से किस तरह का आवाज़ आएगा। देखिए आपको आवाज़ सुनने को मिल रहा होगा। यानी कि इस तरह का अगर समस्या आपको देखने को मिले, डायरेक्ट देखिए यहाँ पर डीसी करंट आ रहा होगा, हम आपको दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। देखिए आप थोड़ा सा हम अपना लाइट भी ऑन कर लेते। देखिए यहाँ से हम चेक करेंगे, देखिए ग्राउंड ये हो गया मेरा, और यहाँ पर चेक करेंगे तो मेरा कुछ वोल्टेज बताएगा। देखिए मेरा 16 वोल्ट बता रहा है, जबकि ये वोल्टेज नहीं बताना चाहिए अगर ये आईसी ठीक होता तो। और देखिए यहाँ पर मेरा वोल्टेज नहीं बताएगा, देखिए मेरा कोई भी वोल्टेज यहाँ पर नहीं बता रहा है। और देखिए यहाँ पर मेरा बिल्कुल 16 वोल्ट बता रहा है। यानी कि अगर आईसी आपका डायरेक्ट डीसी सप्लाई आउटपुट करे तो आप समझ लीजिए कि आपका आईसी खराब है। इस आईसी से एक भी वोल्टेज नहीं, ये आईसी आउटपुट में वोल्टेज नहीं दे रहा है, ये सिर्फ साउंड देगा, ये भी साउंड देगा और ये भी साउंड देगा, और ये डायरेक्ट डीसी करंट दे रहा है। तो यानी कि ये आईसी मेरा 100% खराब है। आप इस तरह से भी इसको चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम इस आईसी को भी बदलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक होम थिएटर और इसमें कितना सारा फॉल्ट आपको देखने को मिल रहा है। तो हम इसको भी फ्रेंड्स, हम जब भी वीडियो बनाते हैं थोड़ा सा लॉन्ग बनता है, लेकिन काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो होता है, क्योंकि हम हर एक पॉइंट आपको समझाना चाहते हैं ताकि आप कभी भी फंसे नहीं। देखिए ये भी मेरा पॉइंट। अब हम क्या करते हैं, अब हम इस आईसी को निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, मेरे हिसाब से अगर आप मेरा वीडियो हमेशा अगर फुल वॉच करते हैं तो आपको कभी भी होम थिएटर या फिर आप जिस भी टॉपिक पर वीडियो देख रहे हैं, आपको कभी फंसने को नहीं मिलेगा। आप हर उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे जो आप करने बैठे हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, हम लोग
हर चीज़ प्रैक्टिकली पहले करते हैं, क्योंकि हम लोग का खुद अपना दुकान है। हम लोग देखिए, ये भी मेरा 2030 IC है। अब हम क्या करेंगे, इसमें भी एक 2030 IC लगाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रहा मेरा 2030 एक न्यू IC। अब हम क्या करेंगे, इस IC को भी इसमें इंस्टॉल करते हैं। देखिए, हम इस IC को इसमें इंस्टॉल कर और फिर आपको ये भी चेक करके दिखाएंगे कि क्या अभी भी ये मेरा DC करंट दे रहा है आउटपुट में। देखिए फ्रेंड्स, कोई भी होम थिएटर हो, ये वो 40-50 हो, 44-40 हो, 20-30 हो, 20-25 हो, 20-50 हो, कोई सा भी होम थिएटर हो, कोई सा भी बोर्ड हो, या फिर आप वो अहूजा हो, या फिर किसी भी कंपनी का एम्पलीफायर हो, कितना भी बड़ा हो, अगर वो आपका DC पॉइंट आउट कर रहा है, DC वोल्टेज आउट कर रहा है, तो आप समझ लीजिए कि उसका 100% IC खराब है। 100% वो IC खराब है। तो फ्रेंड्स, एक पॉइंट ऐसा भी एक तरीका ये भी होता है चेक करने का। तो आप ये सब छोटा छोटा चीज़ पर हमेशा ध्यान दें। आप कभी भी होम थिएटर खोलें तो ये सारा चीज़ चेक कर ले खुद से। बाहर से ही आप चेक कर सकते हैं, उसमें DC करंट आएगा। आप इसका RC सॉकेट जो होता है, तो RC सॉकेट में आप उसका पॉइंट वोल्टेज को चेक कर लेंगे। अगर आपका वोल्टेज DC दे रहा है तो आप डायरेक्ट उसी टाइम ग्राहक से कह सकते हैं कि आपका IC खराब हो गया है, आप इसको डायरेक्ट रिप्लेस करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, हम इसमें दे दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब ये इसमें हम IC को लगा लिया। अब हम इसमें क्या करेंगे, अब हम इसमें डायरेक्ट सप्लाई देते हैं। देखिए, अब हम DC पर इस मीटर को अपना कर लिए हैं। थोड़ा सा हम लाइट अपना बढ़ा लेते हैं। देखिए, उस टाइम ये 16 वोल्ट दे रहा था। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको डायरेक्ट, देखिए इसको पहले हटाते हैं। ये देखिए, हम इसको ग्राउंड दे दिए, हम उल्टा दे रहे हैं। ये देखिए मेरा ग्राउंड हो गया, जो कि कैपेसिटर से जुड़ा है। देखिए, अब ये देखिए, एक भी वोल्ट दे रहा है, एक भी वोल्ट नहीं दे रहा है। देखिए, ये पॉइंट में एक भी वोल्ट दे रहा है, एक भी वोल्ट नहीं दे रहा है। यहाँ पर कोई वोल्ट नहीं दे रहा है और यहाँ पर भी कोई वोल्ट नहीं दे रहा है, जबकि यहाँ पर मेरा उस टाइम 16 वोल्टेज आ रहा था। तो फ्रेंड्स, आपको उम्मीद है कि ये चीज़ समझ में आया होगा कि IC को किस तरह से इस तरीके से भी चेक किया जाता है। अब हम क्या करेंगे, एक सॉन्ग प्ले करेंगे। अब हम देखते हैं क्या वो चैनल सही हुआ या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम सॉन्ग प्ले किए। देखिए, हम ये सॉन्ग प्ले किए। अब हम डायरेक्ट यहाँ पर ही सटाएंगे, देखते हैं बजता है या नहीं। देखिए, बज गया। देखिए, अब यहाँ पर भी बज गया। देखिए, यहाँ पर भी मेरा कंप्लीट हो गया। देखिए, यहाँ पर भी मेरा कंप्लीट हो गया। यानी कि फ्रेंड्स, ये मेरा होम थिएटर बिल्कुल कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि किस तरह से इसको ट्रैक किया जाता है, किस तरह से IC को फाइंड किया जाता है, कौन सा IC खराब है या फिर कौन सा IC सही है। किस तरह से ये मेरा फिल्टर साउंड को फिल्ट्रेशन के लिए उस कैपेसिटर को लगाया जाता है। आप अगर चाहें तो लगा सकते हैं, और अगर नहीं चाहे तो नहीं भी लगा सकते। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि मेरा इसमें दो IC खराब था। एक तो DC सप्लाई प्योर दे रहा था और ये भी DC सप्लाई दे रहा था, भले ही हम लोग चेक नहीं किए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, हमारा चैनल थोड़ा नया है, लेकिन जब भी आपको हम वीडियो देंगे बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही शानदार देंगे, ताकि आपको उससे हमेशा कुछ ना कुछ सीखने को मिले। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। तो फ्रेंड्स, अगर कुछ सीखने को मिला हो, फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। हम इसको खोलना कसना कोई भी जानता होगा।